स्वागत है आपका हमारे इस नए ब्लॉग में। दोस्तों, हम आए थे गांव के पड़ोस का एक तालाब देखने। हमारे साथ थे हमारा छोटा भाई रुद्र, जो कि हाय कर रहा है, और पीछे बैठा है सबसे शैतान बच्चा सिद्धि। हम लोग घूमने आए थे तो ये तालाब रास्ते में पड़ता है, जो कि काफ़ी ही खूबसूरत है, क्योंकि यहाँ पे जो प्राकृतिक है वो काफ़ी मेहरबान है। और आप देख सकते हैं कि कितना सुंदर नज़ारा है यहाँ का। इस तालाब में मछली पालन भी होता है और काफ़ी ज़्यादा मात्रा में होता है।